हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम डाउनलोड रिंगटोन को अपने फ़ोन में कैसे लगा सकते हैं, रिंगटोन को इनकमिंग कॉल पर कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हमारे पास है रेडमी का फ़ोन। आपको ऊपर स्क्रॉल करना और जाना होगा सेटिंग पर जाएंगे आप लोग, यहाँ बहुत सारे ऑप्शन देख रहे होंगे। आपको थोड़ा और ऊपर स्क्रॉल करना और जाना होगा साउंड और वाइब्रेशन पर। साउंड और वाइब्रेशन पर जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर जाना होगा रिंगटोन पर। रिंगटोन पर जाने के बाद आप लोग ऑल रिंगटोन्स पर क्लिक कर देंगे और यहाँ आप बहुत सारे रिंगटोन देख ही रहे होंगे, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं। आपको यहाँ बहुत सारे रिंगटोन देखने के बाद आप लोगों को यहाँ पर जाना होगा। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप लोगों को जाना होगा चूज़ लोकल रिंगटोन, इस पर क्लिक कर देंगे। आप लोगों को जो भी डाउनलोड है जिसमें फ़ोल्डर में, मैंने फाइल मैनेजर पर क्लिक कर दिया। उसके बाद देख रहे हैं आप लोग ये रिंगटोन मेरे पास पहले से है, जैसे ये वाली। मैं इसे लगाना चाहती हूँ तो ओके कर दूँगी, इस पर ओके कर देंगे। आप लोग इस तरीके से देख जाएंगे। बर्थडे वाली रिंगटोन इस तरीके से आपके फ़ोन में लग जाएगी। अगर आप चाहते हैं तो कोई भी डाउनलोड रिंगटोन लगा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स कि आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।